पाँव लंबा रखिए, यस। सांस भर के हल्की सी छोड़ दीजिए, बस, यस। रिलैक्स कर दीजिए, बॉडी पूरा स्ट्रेट करिए, यस। अभी पैर को थोड़ा सा ढीला छोड़ दीजिए, बस। इस पैर को भी थोड़ा सा रिलैक्स करिए, बस। घुटना मोड़िए थोड़ा, हाँ। यस। इनके थोड़ा सा ऐसा ही जॉइंट डिसफंक्शन है। अब ऐसा ही जॉइंट डिसफंक्शन के लिए हमें हल्का सा जो ये जॉइंट को हमने जैसे चेक किया था, और इसको हम करेक्शन करेंगे, एडजस्ट करेंगे कायरोप्रैक्टिक के थ्रू। हल्की सी सांस भर के छोड़ दीजिए, बस, बस। रिलैक्स कर